अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पिछली वीडियो मैंने आपके साथ 3 क्वेश्चन शेयर किए थे और आज की वीडियो में मैं आपके साथ 3 ऐसे क्वेश्चन शेयर करने वाला हूं जो कि आप ही दोस्तों ने पूछे थे और मैंने सोचा कि इसके बारे में भी वीडियो बनाऊं क्योंकि मेरी तरजीह होती है कि जो लोगों के मसाइल हैं उसके बारे में वीडियो बनाई जाए। वो ज़्यादा बेहतर होता है क्योंकि जो लोगों के मसाइल होते हैं उसी टॉपिक पे अगर हम वीडियो बनाएंगे तो तमाम के तमाम दोस्तों को उस टॉपिक के बारे में पता लगेगा और वो उससे सीखेंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। मगर वीडियो की तरफ जाने से पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन ज़रूर दबाएं। जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है वो है हफीज़ भाई का। हफीज़ भाई कहते हैं कि भाई बजीज पेयर नहीं लगा रहे, प्लीज़ रिप्लाई मी। हफीज़ भाई का ये क्वेश्चन है कि उनके पास बजीज बर्ड्स हैं जो कि एक पेयर नहीं लगा रहे। बहुत सारे दोस्तों के यही क्वेश्चन आते हैं क्योंकि जब ब्रीडिंग सीजन स्टार्ट हो जाता है तो हमारे यहाँ जब बॉक्सेस लगा तो पहले ही 2-3 हफ्तों के अंदर अंदर बर्ड्स एग ले करना शुरू कर देते हैं। मगर बहुत सारे दोस्त ऐसे होते हैं जिनको ये मसला पेश आता है कि उनके बर्ड्स ब्रीड नहीं कर रहे या फिर वो पेयर नहीं लगा रहे। तो हफीज़ भाई को या फिर जितने भी हमारे भाई हैं जिनके बर्ड्स पेयर नहीं लगा रहे तो उन्हें कुछ चीज़ों की केयर करनी होगी जो कि आज की वीडियो में मैं आपके साथ मेंशन करूंगा। जो सबसे पहली चीज़ है पेयर लगने के लिए वो है बर्ड्स की एज। अगर आपकी बर्ड्स की एज कंप्लीट नहीं है और आपके बर्ड्स अडल्ट नहीं है तो आपके बर्ड्स का पेयर लगना इम्पॉसिबल है। जब तक आपके बर्ड्स अडल्ट नहीं होते तब तक आप अपने बर्ड्स के पेयर लगने के बारे में सोचे भी ना। जो नए शायकीन हजरात होते हैं वो जब कभी भी बर्ड्स को कहीं से भी लेके आते हैं तो उनको ये मसला बहुत ज़्यादा पेश आता है कि वो बर्ड्स के बच्चे उठा लाते हैं और वो जहाँ से ख़रीद के लेके आते हैं तो वो लोग भी उन्हें बताते हैं कि ये अडल्ट हैं। चूँकि उन्हें पता नहीं होता कि अडल्ट में और बच्चों में क्या डिफरेंस है, इस वजह से वो इंतज़ार करते रहते हैं और वो ये सोचते हैं कि उनके बर्ड्स एग्स ले नहीं कर रहे या फिर वो पेयर नहीं लगा रहे। और जब उनके बर्ड्स की एज ब्रीड के काबिल हो जाती है तो उस वक्त वो उन बर्ड्स को या तो सेल कर देते हैं या फिर उसके साथ कोई और पेयर लगाने की कोशिश करते हैं जिसकी वजह से उनके बर्ड्स आपस में पेयर नहीं लगते। दूसरी चीज़ आपने ये करनी है कि आपने हेल्दी बर्ड्स का इंतखाब करना है। ऐसे नहीं करना कि कोई बर्ड्स किसी भी बीमारी में मुब्तला है, किसी को सोकड़ा है या कोई और ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से वो पेयर नहीं लगा रहा या फिर वो ब्रीड के काबिल नहीं है और आप उसे ब्रीड करने के लिए मजबूर करें या फिर किसी केज के अंदर डाल दें और आप ये सोचें कि ये ब्रीड करेगा। तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। आपको हेल्दी बर्ड्स का इंतखाब करना पड़ेगा। जब कभी भी आप किसी बर्ड का इंतखाब करते हैं तो आप उसे देखें, उसे विजुअल देखें कि वो फ्लाइंग वगैरह कर सकता है या नहीं कर सकता। अगर वो अच्छे तरीके से फ्लाइंग कर रहा है, वो एक्टिव है, अपनी खुराक पूरे तरीके से खा रहा है और इसके अलावा उसकी एज पूरी है तो उस बर्ड्स को आप लगाएं। उस बर्ड्स को लगाने से पहले आपने उसे हाथ में भी पकड़ लेना है। उसकी चेस्ट को आपने चेक करना है कि उसकी चेस्ट की कहीं हड्डी तो नहीं निकली या फिर इसके अलावा आपने ये भी करना है कि उसके पर वगैरह देख लेने हैं, उसकी उंगलियां वगैरह देख लेनी है, उसके जो फीदर्स वगैरह हैं वो तमाम के तमाम आपने देख लेने हैं। अगर वो बिल्कुल अच्छी हालत में हो, शाइनी हालत में हो तो उसके बाद आप उसका पेयर लगाएं। अब चीज़ ये आती है कि पेयर लगाना किस तरह है। आज की वीडियो में मैं आपको 3 तरीके बताऊंगा। अगर आप इसे फॉलो करते हैं तो आपका पेयर बहुत ही आसानी के साथ लग जाएगा। जो सबसे पहला तरीका है वो यही है कि हम अपने बर्ड्स को सेपरेट केजेस के अंदर छोड़ देते हैं। यानी कि मुझे एक मेल पसंद आया और एक फीमेल पसंद आई और उन दोनों को मैंने एक ही केज के अंदर छोड़ा। एक केज के अंदर छोड़ने के बाद हम उनका कुछ दिन तक इंतज़ार करेंगे कि वो पेयर लगा लें। जब वो पेयर लगा लें वो आपस में चोंच मिलाना शुरू कर दें या फिर एक दूसरे के फीदर्स के अंदर अपनी चोंच को लगाएं तो इससे ये जाहिर होता है कि आपके बर्ड्स का पेयर लग चुका है। मिसाल के तौर पे अगर आपके बर्ड्स इस तरीके से पेयर नहीं लगा रहे तो फिर आपको कुछ और तरीके अपनाने पड़ेंगे। लव बर्ड्स में या फिर बजीज में सबसे जो बड़ी प्रॉब्लम होती है वो यही होती है कि ये अपने लिए प्यार करके खुद ही अपना जोड़ा पसंद करते हैं। बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि हम एक मेल और एक फीमेल को एक ही केज के अंदर छोड़ देते हैं और वो पूरा का पूरा साल ब्रीड नहीं कर पाता। उसका रीज़न भी यही होता है कि वो एक दूसरे को पसंद नहीं करते या फिर उन दोनों के बीच में फ़ाइट हो रही होती है। इसलिए आपने देखना है कि अगर आपके बर्ड्स ज़्यादा दिन तक ब्रीड नहीं कर रहे या फिर अगर उनका पेयर नहीं लग रहा तो आपको चाहिए कि मेल और फीमेल को आपस में चेंज कर दें। यानी किसी और फीमेल को उठा के इस मेल के साथ छोड़ दें और इस मेल को उठा के किसी और फीमेल के साथ छोड़ दें। जो दूसरा तरीक़ेकार होता है जिसे मैं खुद भी रिकमेंड करता हूँ वो होता है कॉलोनी का तरीक़ेकार। कॉलोनी के तरीक़ेकार में ये होता है कि हम बच्चों को या फिर पट्ठों को एक ही कॉलोनी के अंदर छोड़ देते हैं और उनकी एज का इंतज़ार करते हैं। जब उनकी एज पूरी हो जाती है और वो अडल्ट हो जाते हैं तो वो अपनी मर्ज़ी से पेयर लगाना शुरू कर देते हैं। जब कभी भी आप देखें कि आपके बर्ड्स पेयर लगाना शुरू कर रहे हैं और उनके पेयर लग रहे हैं तो आपने 2-2 करके यानी कि जो पेयर है उनको अपने सेपरेट केजेस के अंदर छोड़ देना है। और सेपरेट केजेस के अंदर छोड़ने के बाद आपने उनको कुछ दिन देने हैं और उसके बाद आपने मटकी या बॉक्स जो भी आप लगाना चाहते हैं वो आप लगा लें। मटकी बेहतर होती है, बॉक्स बेहतर होती है, वो आपके अपने ऊपर मुनहसर करता है। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी तफसील वीडियो बनाई हुई है। अगर किसी ने नहीं देखी तो वो डिस्क्रिप्शन में जाके प्लेलिस्ट के ऊपर क्लिक करके वहाँ से उस वीडियो को भी देख सकता है। कॉलोनी में चूंकि बर्ड्स बहुत ज़्यादा होते हैं, किस तरह हम इन्हें पकड़ते हैं, क्या प्रोसीजर होता है, वो आप मेरी कॉलोनी की वीडियो में जाके वहाँ से भी देख सकते हैं। जो तीसरा तरीक़ाकार होता है वो ये होता है कि आपके बर्ड्स ना ही कॉलोनी में पेयर लगा रहे हैं
या फिर अगर आपके पास सेपरेट केजेस हैं तो उसमें पेयर नहीं लगा रहे, तो आपने उनको ये करना है कि आपने मेल और फीमेल को मुकम्मल तौर पे अलग कर देना है। अलग करने का तरीक़ाकार ये है कि जहाँ पे आप ब्रीड लेना चाहते हैं, यानी कि जिस केज में आप ब्रीड लेना चाहते हैं उसमें आपने मेल को छोड़ देना है, और जो दूसरा केज होगा जिसमें आप फीमेल को रखेंगे वो आप टेम्परेरी रखेंगे। दोनों को अलग करके रखें, कम से कम 10 से 15 दिन कंप्लीटली इन्हें अलग करके रखें, ताकि एक दूसरे की तरफ ये ज़्यादा मुतवज्जो होने की कोशिश करें। अगर आपके पास सेपरेट केजेस हैं और वो वाले पोर्शन केजेस हैं कि एक दूसरे के करीब हों, या फिर दोनों केजेस को आप एक दूसरे को ऐसे करीब रखें कि इनके बीच में सिर्फ एक जाली ही हो, एक साइड में मेल हो और एक साइड में फीमेल, आप देखेंगे कि मेल और फीमेल एक दूसरे को उस जाली के ज़रिए मिलने की कोशिश करेंगे। जब इस तरह की कंडीशन बन जाए तब आपने उठा के उस फीमेल को उस मेल के साथ छोड़ देना है, क्योंकि वो मेल उस केज के अंदर ऑलरेडी डोमिनेंट हो चुका होगा, और उसके बाद ये होगा कि वो मेल उसे बहुत ही आसानी के साथ और जल्दी पेयर लगा लेगा। ये तो हमारे 3 तरीक़ेकार थे, मगर एक चीज़ ये भी आपने जहन में रखनी है कि आपने अपने बर्ड्स को अच्छा माहौल देना है। अच्छे माहौल से मुराद ये है कि आपने अपने बर्ड्स को ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पे आपके बर्ड्स आदी हों और वहाँ पे उनको इंसानों से डर ना लगता हो। कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं जो कि इंसानों के साथ इतने मानूस होते हैं कि अगर आप उनके सामने भी बैठ जाएं तो आपके सामने भी वो पेयर लग सकता है, क्रॉस भी कर सकते हैं, एग्स भी ले कर सकते हैं, बच्चों को फीड भी करवा सकते हैं। मगर कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं कि अगर आप उनके करीब से या फिर दूर से भी गुजरने की कोशिश करें तो बर्ड्स केज के अंदर ही फड़फड़ाना शुरू कर देते हैं। इस तरह के बर्ड्स को किस तरह हम लोगों ने सेट करना है इसके बारे में फिर कभी हम वीडियो बनाएंगे। अगर आप इसके बारे में वीडियो जानना चाहते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। उम्मीद करता हूं कि हफीज़ भाई को और आप दोस्तों को भी इस चीज़ के बारे में पता लग गया होगा कि किस तरीके से पेयर लगाया जाता है। जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है वो है उमर अली भाई का। उमर अली भाई कहते हैं कि अस्सलाम वालेकुम सर, मेरी एक फीमेल ने 2 मटकी में एग ले किए हैं, अब मैं क्या करूँ? 2x2 केज का साइज है, एक पेयर है इसके अंदर और 2 मटकियाँ हैं, उन दोनों में एग ले किए हैं, प्लीज़ गाइड मी ऑन दिस टॉपिक। उमर भाई ने तो सबसे पहली चीज़ ये की है कि उनके पास एक ही पेयर था, एक ही केज था, और उसके बावजूद उन्होंने 2 मटकियाँ लगाई हैं। हमेशा याद रखें कि जब कभी भी हम कॉलोनी का इस्तेमाल करते हैं तो कॉलोनियों में हम मटकियाँ ज़्यादा लगाते हैं, क्योंकि वहाँ पे लड़ाई होने के चांसेस बहुत होते हैं। मिसाल के तौर पे अगर हमारे पास 5 पेयर हैं तो हम कम से कम 8 या 10 मटकियाँ लगाते हैं, ताकि जितनी भी फीमेल हों उनको बआसानी अपनी मटकी मिल सके। मगर जब हम एक केज का इंतखाब करते हैं तो एक केज के अंदर सिर्फ और सिर्फ हम एक ही मटकी या फिर एक ही बॉक्स लगाते हैं। उसका रीज़न भी यही है कि वो फीमेल बआसानी उस मटकी के अंदर चली जाती है, ख्वाह वो किसी भी साइड पे हो, और उसके अंदर ब्रीड करना शुरू कर देती है। सबसे पहले तो ये कि उमर भाई ने गलती की है कि 2 मटकियां लगाई थी। अभी हम बात करेंगे कि अभी इसका हल क्या है। अगर एग्स के दिन बहुत ज़्यादा हो गए हैं तो फिर हो सकता है कि वो एग्स ख़राब हो चुके हों। अलबत्ता अगर एग्स नए हों तो उसमें यह तरीक़ाकार हो सकता है कि जिस मटकी के अंदर फीमेल ज़्यादा बैठती है आपने दूसरी मटकी के अंडे को उठा के उसी मटकी के अंदर रख देना है, ताकि सारे के सारे अंडे एक ही जगह पे आ जाएं। इसके अलावा आपने ये करना है कि जो दूसरी मटकी होगी उसे आपने मुकम्मल तौर पे हटा देना है, और उसके बाद आपने बर्ड्स को ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना, क्योंकि जब आप एक मटकी को हटाएंगे तो हो सकता है कि आपके बर्ड स्ट्रेस में आ जाए और इन अंडों को फेंक भी दें, और इसके अलावा ये भी हो सकता है कि वो अंडों के ऊपर बैठना ही छोड़ दे। तो इसलिए आपने क्या करना है कि सिर्फ और सिर्फ अंडों को उठा के दूसरी मटकी के अंदर डालना है, और कोशिश करें कि आप उसे ऐसे टाइम पे डालें जिस वक्त फीमेल उस मटकी के अंदर हो, और दूसरा ये कि आप रात को डालें, यानी कि रात के वक्त जब अंधेरा होता है और फीमेल ऑलरेडी मटकी के अंदर होती है तो उसी के अंदर आप दूसरे एग्स को भी आराम से छोड़ दें और दूसरी मटकी को आराम से निकाल लें। इस तरीके कार से आपकी फीमेल डिस्टर्ब भी नहीं होगी, और दूसरा ये होगा कि जब सारी रात गुजर जाएगी, जब सुबह वो उठेगी तो उसके जहन में वो एक ही मटकी होगी या फिर वो उसी मटकी के अंदर जाके बैठेगी। इसका आप सिर्फ और सिर्फ यही हल है। अगर आपके पास दूसरे पेयर होते फिर आपके लिए और भी आसानी होती, आप इन अंडों को उठा के किसी और पेयर के साथ रख सकते थे। मगर चूंकि आप कह रहे हैं कि आपके पास सिर्फ एक ही पेयर है तो आपने ये तरीक़ाकार करना है जो कि मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है मून विलियम का। वो कहते हैं कि हेलो ब्रदर, नाइस वीडियो। मेरे एक बजिस के पेयर ने अंडे दिए, बच्चे भी निकाले। 2 वीक के बाद फीमेल ने बच्चों की फीड करवाना छोड़ दी और मेल पर अटैक कर दिया। मेल डर गया, मैंने फीमेल को अलग कर दिया। इसकी प्लीज़ वजह बताएं। मून विलियम भाई के पास ये हुआ था कि उनके पास जो फीमेल थी उन्होंने अंडे भी दे दिए थे, बच्चे भी निकाल दिए थे, और उसके बाद तकरीबन 15 दिन के बाद उसने अपने बच्चों को फीड करवाना छोड़ दिया और मेल के ऊपर अटैक करने लगी। और उसके बाद विलियम भाई ने क्या किया कि उस फीमेल को अलग कर दिया और मेल को वहाँ पे छोड़ दिया। बहुत ही अच्छा किया विलियम भाई ने। आपने अगर फीमेल को अलग कर दिया है और मेल को उसी जगह पे छोड़ा है तो मेल अपने बच्चों को आसानी के साथ फीड करवाएगा। अब हम आते हैं कि वजह क्या हो सकती है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि बर्ड्स के लिए एक अच्छे माहौल की ज़रूरत होती है। जब कभी भी बर्ड्स किसी भी वजह से डिस्टर्ब हो जाए, ख्वाह वो बिल्ली हो, कुत्ता हो या कोई और ऐसा रीज़न हो जिसकी वजह से बर्ड डिस्टर्ब हो
और उसके बाद वो अपने बच्चों को फीड करवाना छोड़ दें या फिर अपने अंडों को नीचे फेंक दें, ये सारी की सारी चीज़ें डिस्टर्बेंस की वजह से होती हैं। जब कभी भी बर्ड स्ट्रेस में होते हैं तो उनको इस किस्म के मसाइल का सामना करना पड़ता है। विलियम भाई, सबसे पहले तो आप ये चेक करें कि आपके बर्ड्स किस वजह से स्ट्रेस में आए हैं। वहाँ पे कोई बिल्ली जाती है या फिर आपने केज को हिलाया हुआ है या फिर अगर आप मटकियों में से या फिर बॉक्स के अंदर से बार बार जाके बच्चों को देखते हैं, क्योंकि कुछ बर्ड्स ऐसे होते हैं कि अगर आप उनको दिन में 100 मरतबा भी देखें तो उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मगर बाज़ बर्ड्स ऐसे होते हैं जो कि फर्स्ट ब्रीड कर रहे होते हैं। अगर आप उनके मटकी के अंदर या फिर बॉक्स के अंदर बार बार जाग के झांकते हैं तो वो डिस्टर्ब हो जाते हैं और उनके साथ भी यही कंडीशन पेश आती है। तो आप खुद ही अंदाज़ा लगा लें कि आपके बर्ड्स को क्या हुआ है और किस वजह से उन्होंने अपने बच्चों को फीड करवाना छोड़ दिया है। ये तो थी आज के हमारे 3 क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन पसंद आए होंगे। अगर आपका भी कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं, मैं कोशिश करूँगा कि उसके बारे में वीडियो बना सकूँ। इसके अलावा मेरे ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, लाइकी, टिकटॉक और जितने भी सोशल मीडिया है उन तमाम को आप लाइक करें। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।